मध्य प्रदेश के अब्दुल्लागंज क्षेत्र में लगातार हो रही बारिश से जनजीवन प्रभावित हो गया है। कई इलाकों में जलभराव की स्थिति निर्मित हो गई है। वहीं सैकड़ों गांव तो ऐसे हैं जहां शहर और हाईवे से गांव का संपर्क टूट गया। बारिश के लिए इंद्रदेव से कामना करने के बाद इंद्रदेव की कृपा ऐसी बरस रही है कि जनजीवन प्रभावित हो गया है। बारिश के कारण अंडरब्रिज में पानी भरने से करीब दर्जनों से ज्यादा गांव का संपर्क टूट गया है। इन गांव के बच्चों का स्कूल जाना भी बंद हो गया और रोजमर्रा की जरूरत का सामान ले जाना भी अब मुश्किल हो गया है। रेलवे फाटक बंद होने की वजह से ग्रामीणों को अंडरब्रिज से निकलना पड़ता है और अभी अंडरब्रिज में करीब 10 से 12 फीट पानी भरा हुआ है। आवागमन बंद होने से गुस्साए ग्रामीणों ने नेशनल हाईवे 12 को जाम कर दिया और रेलवे फाटक खुलवाने की मांग करने लगे। 2 घंटे तक हाईवे जाम रहा, जिसके बाद प्रशासन ने मौके पर पहुंचकर 1 दिन में समस्या का समाधान करने का आश्वासन दिया। इसके बाद ग्रामीण हाईवे से हटे। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि अगर 1 दिन में उनकी समस्या का समाधान नहीं हुआ तो कल फिर से बड़ी संख्या में हाईवे को जाम कर देंगे। बस तुम यही करो, वीडियो बनाते रहो, है ना। के बाद बात करेंगे अपन, उसको मैं भी नहीं रोक पाऊंगा। ये सुप्रीम कोर्ट के आदेश हैं, आप हाईवे जाना। पहले मेरी बात सुन लो, फिर आप बोलना। मैंने आपको सुना ना, मुकदमा कायम होगा, मैं नहीं रोक पाऊंगा, अभी बता रहा हूँ, फिर मत कहना मेरे से। आपदा प्रबंधन वाले कहते हैं एसडीएम, हमने तहसीलदार को भी लिखित में ज्ञापन देके आए, फिर भोपाल जाके डीएम ऑफिस भी लेके आए। ये मेरे पास काफी भी है, पर कोई सुनवाई नहीं हो पाई आज तक हमारी। कल गांव में एक महिला की डिलीवरी थी, गांव में करवानी पड़ी, डॉक्टर को यहाँ से ले जाके। हाँ करवाए ना, तहसीलदार सबको देके आए, डीएम ऑफिस को देके आए, सबको देके आए, पर कोई सुनवाई नहीं हो रही। कोई ना नेता आ रहा है सुनने के लिए, न कोई अधिकारी आ रहा है, ना मजबूरन हमें चक्का जाम करना पड़ रहा है। यहाँ पर 4 रोज से बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, अभी भी उसमें बस फंसी हुई पड़ी है पानी में, पर कोई सुनने वाला नहीं है। यहाँ पर किस आश्वासन पे हटाया गया हम लोग? नहीं, ये चक्का जाम के संबंध में कलेक्टर साहब को हम लोगों ने पूरी घटनाक्रम का ब्यौरा दे दिया है। उन्होंने कमिश्नर महोदया से बात की है, कमिश्नर साहब ने एडीआरएम साहब को अभी बात की है और मेरी खुद भी अभी एडीआरएम साहब से बात हुई है। उन्होंने बोला मैं अभी पूरी टीम भेज रहा हूँ और ये पानी निकासी की व्यवस्था कराता हूँ। सर, इस तरीके से तो फिर बड़ी दिक्कत आई, क्योंकि पूरे 2 दर्जन से अधिक गांव प्रेम तालाब भी इसी में आता है। और नहीं, अभी तो क्या, चूंकि बारिश का सीजन है, ये पानी ना रुके उसकी निकासी की व्यवस्था करा रहे हैं। बाद में उनसे ये भी अनुरोध किया कि इसका कुछ परमानेंट हल निकाल लें। अब्दुल्लागंज से देवेंद्र सिंह चौहान की रिपोर्ट।